अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब होंगे खैरियत से। तो आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दुश्मनदार बंदा जो होता है, जिसकी कोई कत्ल की दुश्मनी होती है या कोई जानी अपनी दुश्मनी बनी होती है या कोई मामलात होते हैं, तो उसको जो है वो पिस्टल कौन सा रखना चाहिए। क्योंकि पिस्टल एक ऐसी चीज़ है जो हर वक्त इंसान के पास होता है। राइफ़ल हर वक्त बंदा कैरी नहीं कर सकता। तो पिस्टल जो है वो हिफाजत के लिए हर वक्त जो है वो उस बंदे के पास होता है। एक पिस्टल एक ऐसा ही जो है वो हथियार है जो हर टाइम आप कैरी कर सकते हैं। आपने कहीं भी जाना है तो उसको आप अपने पास रख सकते हैं हिफाजत के लिए। की वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि दुश्मनदार बंदा जो है वो उसको कौन सा पिस्टल रखना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं 30 बोर पिस्टल की। अच्छा देखिए, 30 बोर जो पिस्टल है ना, इन माने इससे अच्छा पिस्टल मैं कहता हूँ नहीं है। यानी एक कम बजट के अंदर एक बहुत ही बेहतरीन जो है वो एक हथियार है 30 बोर पिस्टल। और इसकी जो सबसे मशहूर शेप है, जिसे आप टीटी पिस्टल के नाम से जानते हैं, जिस पर मैंने कई पहले वीडियो बनाई है। ये एक कामयाब पिस्टल है और इसका जो है वो ख़र्चा बहुत कम है। यानी अगर आपकी दुश्मनी है लेकिन आपका बजट कम है, तो मैं कहता हूँ आप जो है वो 30 बोर गन की तरफ जाएं। ये एक सस्ती भी गन है और कामयाब भी गन है और रिलायबल है, और जो है वो आपको कहीं पे धोखा नहीं देगी अगर आपने अच्छी ख़रीदी हुई तो। अच्छा, 30 बोर जो है वो अगर आप पाकिस्तानी भी ख़रीदें, जो यहाँ पे दरे मेड में अच्छा ख़रीदें पाकिस्तानी भी, तो वो तकरीबन आपको 25 से 30 हज़ार या मैक्सिमम जो है वो मैक्सिमम 35 हज़ार का मिल जाएगा। लेकिन 25 से 30 हज़ार के अंदर आपको बेहतरीन जो है वो दरा मेड का जो पिस्टल मिल जाता है। अच्छा, ख़र्चा इसका कम कैसे है? ख़र्चा इसका मैं आपको बताता हूँ। इसमें गोली जो डलती है, ख़र्चा मेन तो एक दफ़ा तो पिस्टल पे होना होता है, बाकी ख़र्चा होता है गोलियों का। गोली अगर आप इंपोर्टेड की तरफ जाएँ तो वो तो बहुत ज़्यादा महंगी है। वो तकरीबन 300 रुपये की एक गोली पड़ती है। लेकिन अगर आप इसमें लोकल गोली यूज़ करती हैं वो तो आपको 70-80 रुपये की एक गोली मिल जाती है। यहाँ से इसका ख़र्चा भी बहुत कम है और ये जो है एक रिलायबल पिस्टल है और इस पर मैं कहता हूँ इतबार भी किया जा सकता है। और दूसरी नंबर जो सबसे मेन बात है ना, 30 बोर का लाइसेंस जो है वो ईज़िली मिल जाता है लोगों को। और इसका लाइसेंस ईज़िली जो है वो आप हुकूमत से बनवा सकते हैं। यानी प्रोहिबिटेड बोर है, ये नॉन प्रोहिबिटेड नहीं है। 30 बोर एक आम जो है वो बोर है और ये हर बंदे के पास, किसी ने लीगल रखा हुआ है या इनलीगल असला रखा हुआ है, उसके पास 30 बोर लाजमी होगा। कोई भी इसलिए का शौकीन है तो उसको के मुंह पर पहले सबसे पहला नाम 30 बोर ही होगा। अच्छा, अब आप लोग कहेंगे कि मैंने जी है वो 9mm की बात क्यों नहीं की। तो मैं आपको बताता चलूँ कि 30 बोर जो पिस्टल है, इसकी रेंज जो है वो 9mm के पिस्टल से ज़्यादा है। और इसकी जो है वो जो रिकॉइल होता है यानी झटका होता है वो भी 9mm के पिस्टल से जो है वो कम है और इसकी रेंज भी 9mm से ज़्यादा है। अगर आप इसमें इंपोर्टेड पिस्टल ले लें तो मैं कहता हूँ इससे अच्छी कोई चीज़ ही नहीं है। यकीन माने बहुत ही कमाल की जो है वो ये हथियार है, बहुत ही कमाल का। इसमें चाइना का भी आता है, नोटेंको चाइना का भी, और इसमें जो है वो रशियन मेड भी 30 बोर टीटी पिस्टल आता है। तो वो अगर आप ले लें, रशियन ले लें, तो मैं कहता हूँ एंड लेवल की आपको बंदूक रखने की भी ज़रूरत नहीं है। क्योंकि राइफ़ल जो है वो हर वक्त आप कैरी नहीं कर सकते। तो जो है पिस्टल जो है वो आपके पास मैं कहता हूँ अच्छा ही होना चाहिए। अगर आपका बजट है तो अगर आपको 30 बोर पसंद है तो मैं कहता हूँ 30 बोर टीटी पिस्टल ले लें रशियन में। तो मैं कहता हूँ एंड लेवल का पिस्टल है, तकरीबन वो 1,00,000-1,50,000 रुपये का जो है वो ईज़िली मिल जाता है आपको। और इसका जो है वो एक तो कारीगर जो हैं वो सारे इसके पिस्टल के बारे में जानते हैं, यानी उनके लिए नई चीज़ नहीं है। दूसरा, इसका बिल्कुल सिंपल सिस्टम है। कोई जो है वो जैसे ज़िगाना वगैरह का होता है, उनका थोड़ा सा मॉडर्न सिस्टम होता है, तो ये इतना मॉडर्न नहीं है। ये पिस्टल बिल्कुल जो है वो नॉर्मल यूज़ में आता है, यानी इसको कोई भी आम बंदा भी समझ सकता है और इसको चला सकता है। बात करते हैं कि अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो अगर आप पिस्टल रखना चाहते हैं 9mm, तो 9mm के मैं आपको रेट भी बता देता हूँ, उसकी जो है वो रेंज भी बता देता हूँ। तो 9mm जो है वो पिस्टल बेसिकली यूज़ होते हैं फोर्सेस में। यहाँ पे हमारे जो लोकल यूज़ होते हैं पंजाब में, बलूचिस्तान में हो गए, KPK में हो गए, तो सबसे ज़्यादा कोई वारदात वगैरह में या जो भी सो होते हैं तो वहाँ पे ज़्यादातर जो पिस्टल इस्तेमाल होता है वो 30 बोर होता है। 9mm पिस्टल जो है वो फोर्सेस में इस्तेमाल होते हैं और ज़्यादातर जो है ये बाहर की फोर्सेस यूज़ करती हैं, जैसे अमेरिका, फ्रांस, इटली वगैरह की फोर्सेस जो है वो 9mm यूज़ करती हैं। तो 9M बनाया बेसिकली फोर्सेस के लिए किया था, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता जो है वो लोकल पर्सन के लिए भी अवेलेबल हो गया। तो इसमें जो है वो बहुत से मॉडल आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है मशहूर सबसे ज़्यादा वो पाकिस्तान में ये हैं, जिसमें पहले नंबर पर आता है
ग्लॉक आ जाता है। ग्लॉक में आगे उसके काफ़ी वेरिएंट हैं, 17 है, 19 है, 20 है, 26 है, बहुत ज़्यादा वेरिएंट है इसमें। यानी सबसे ज़्यादा जो पाकिस्तान में टॉप ऑफ द लाइन है 9M जिसे जाना जाता है। वैसे तो बहुत ज़्यादा है, स्टूगर कूबर बहुत ज़्यादा जो है वो मॉडल हैं, लेकिन पाकिस्तान में जो है वो सबसे ज़्यादा मकबूल जो है वो सबसे पहले ग्लॉक आता है। ग्लॉक जो है वो आर्मी भी यूज़ करती है और फोर्सेस भी यूज़ करती हैं, क्योंकि वो बिल्कुल रेडी रहने वाला पिस्टल होता है, उसमें कोई लॉक वगैरह का सिस्टम नहीं होता। और ग्लॉक जो है वो आपको लोकल मेड में मिल जाता है। लेकिन अगर आपका बजट अच्छा है तो ग्लॉक आप ओरिजिनल ले लें, तो मैं कहता हूँ इससे बेहतरीन पिस्टल ही कोई नहीं है। लेकिन इसके लिए आपका बजट जो है वो अच्छा खासा होना चाहिए, क्योंकि जो ग्लॉक है इंपोर्टेड अच्छी क्वालिटी का और बेहतरीन बना हुआ, वो ग्लॉक आपको तकरीबन 2.5 से 3 लाख रुपए के अंदर आपको जो ओरिजिनल मिलता है इंपोर्टेड जो है, जिसे ग्लॉक कहते हैं, जो अमेरिका का या रशिया वगैरह ने बनाया हुआ है, वो ग्लॉक आपको तकरीबन 3 लाख रुपए तक मिलता है। उससे नीचे अगर हम बात करें तो उसके दूसरे नंबर पर आता है जी ज़िगाना नहीं, दूसरे नंबर पर आता है ब्रीटा। ब्रीटा जो है वो पिस्टल गांव वगैरह में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि ब्रीटा जो पिस्टल है ना वो हर किस्म की गोली को निकाल जाता है। यानी उसमें अगर आप लोकल गोली डालते हैं, गोली अच्छी नहीं भी डालते, तब भी वो पिस्टल निकाल जाता है। लेकिन एज अ कंपेयर अगर ग्लॉक को देखें तो ग्लॉक जो है वो ऐसी गोली यानी तो लोकल मेड गोली नहीं निकालता। ग्लॉक के लिए आपको अच्छी गोली चाहिए होती है। और हमारे मोस्टली जो गांव में जिन्होंने भी ज़्यादातर 9M होता ही नहीं है किसी के पास। अगर किसी ने 9M रखा भी हो तो वो उसके पास ब्रीटा शेप में होगा, ग्लॉक बहुत ज़्यादा कम यूज़ होगा। क्योंकि ग्लॉक मैं आपको बताता चलूँ, क्योंकि ग्लॉक जो लोकल बनाते हैं हमारे इधर पाकिस्तानी, वो इतना रिलायबल नहीं है, उसमें ऑटो फायर हो जाता है या उसकी पिन वगैरह का मसला बन जाता है। उसकी प्राइस कम है लेकिन पिन वगैरह का उसमें मसला बन जाता है, इसलिए लोग जो है ज़्यादा जो है वो ब्रीटा प्रेफर करते हैं। हालांकि ग्लॉक जो है वो ज़्यादा प्यारा पिस्टल है, लेकिन लोग ज़्यादा ब्रीटा प्रेफर करते हैं, क्योंकि ग्लॉक जो है वो एस्टिमेटेड है पाकिस्तान के अंदर। अगर आपने अच्छा बनवाना हो पेशावर से या दरा आदम खेल से या जिधर से भी आपने बनवाना हो अच्छा, तो वो आपको तकरीबन 45,000 से लेके 60,000 तक पाकिस्तान में आपको मैक्सिमम मिलता है। क्योंकि उसके बाद फिर इंपोर्टेड पिस्टल आ जाते हैं, वो आपको अच्छी रेंज, इससे ऊपर रेंज में आपको वो मिल जाते हैं। तो अगर हम वहीं पे ब्रीटा की बात करें तो ब्रीटा जो है वो आपको इससे सस्ता मिलता है, तकरीबन 40,000 से लेके 50,000 के अंदर आपको बेहतरीन ब्रीटा जो है फर्स्ट कॉपी जिसे आप कहते हैं वो आपको मिल जाती है। अगर हम ब्रीटा की ओरिजिनल की बात करें, इंपोर्टेड की बात करें, तो ब्रीटा इंपोर्टेड जो है वो आपको तकरीबन ग्लॉक की रेंज में 2.5 से 3 लाख रुपए के अंदर ओरिजिनल ब्रीटा जो है वो आपको मिलता है। इससे नीचे अगर हम बात करें तो इससे नीचे हमारे पास आ जाता है ज़िगाना स्पोर्ट। ज़िगाना सादा भी होता है, स्पोर्ट भी होता है, इसमें भी काफ़ी जो है वो फंक्शन होते हैं। इसकी भी शेप जो है वो ग्लॉक के साथ काफ़ी मिलती होती है, लेकिन इसके अंदर आपको एक एक्स्ट्रा फंक्शन मिलता है, वो होता है इसका लॉक सिस्टम। इसमें लॉक सिस्टम दिया जाता है ताकि अगर आपने इसको कैरी करना है तो आपके लिए कैरी करना भी आसान हो और आप इसको ईजिली रख सकते हैं। यानी लॉक होता है तो बंदा जो है वो उसका ज़हन होता है कि लॉक पिस्टल ऑटो फायर नहीं करेगा। हालांकि हमारे जो लोकल पिस्टल हैं वो इनमें काफ़ी ज़्यादा मसला आ जाता है, कभी कभार बैरल इनकी फट जाती है। अच्छा, बैरल जो है ज़्यादातर फटती है वो गोलियों की वजह से फटती है। वैसे बैरल की लाइफ अच्छी खासी होती है, तकरीबन 1000-2000 फायर से तो आराम से जो है वो लोकल पिस्टल भी 1000-2000 फायर कर जाते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको मुकम्मल बता दिया कि अगर आप दुश्मनदार बंदे हैं तो अगर आपका बजट कम है तो आप 30 बोर रखें, और 30 बोर अगर आप अच्छा रखना चाहते हैं तो आप रशियन ले लें। तो उससे मैं कहता हूँ अच्छा पिस्टल ही नहीं है 30 बोर में। अगर उससे आपसे ज़्यादा बजट है तो आप 3 लाख रुपया भर कर ग्लॉक या ब्रीटा परचेज़ कर लें और उसमें आप इंपोर्टेड गोली यूज़ करें। इंशाल्लाह वो पिस्टल जो है वो आपको किसी भी मैदान में धोखा नहीं देगा। बाकी हर बंदे की अपनी चॉइस होती है, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा पिस्टल पसंद है। तो आपकी पसंद का भी आज देखते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। और मुझे बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए, मैं इंशाल्लाह उस टॉपिक पर आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाऊँगा।